वीडियो लाइक करो तमारा मित्रों दोस्तों ने शेयर करो तो नवमो चैप्टर छे कैसा शोर जेनो आपड़े सू જોઈએ अभ्यास सॉल्यूशन જોઈએ तो प्रश्न एक आपके घर में पकाई जाने वाली सब्जियों की सूची बनाइए तो जवाब आपपानो छे मेरे घर में ये सब्जियां पकाई जाती है आलू बैंगन फूलगोभी करेला शकरकंद बंद गोभी लोकी टमाटर मटर भिंडी कुंदर कुंदरू चचड़ी, चचरिंडा, तुरई आदि प्रश्न दो सूची से अपने मनपसंद सब्जियां बताइए और क्यों पसंद है उसका कारण दीजिए तो मनपसंद सब्जी और क्यों पसंद है उसका कारण तो आलू हर एक सब्जी के साथ अच्छा लगता है बैंगन सब्जी का स्वाद अच्छा लगता है फूल गोभी दिखने में और स्वाद में अच्छी होती है मीठा होता है, है, भी खाया जाता है। बंद गोभी मनभावन बनता है, टमाटर खट्टा मीठा स्वाद अच्छा लगता है करेला बुखार आदि बीमारियों में उपयोगी है पालक आँखों के लिए उपयोगी है और घना बधा विद्यार्थी मित्रों ने कमेंट आए कि सर आ सीवाय બીજા બધા વિષયના પણ અમારે આવી સમજૂતીના વિડીયો જોવે છે તો અમને ક્યાંથી મળશે તો વિદ્યાર્થી મિત્રો આપણી વેદ ડિજિટલ એજ્યુકેશન નામની એપ્લિકેશન છે જે ગૂગલ પ્લે સ્ટોર જ્યાંથી ગેમ ડાઉનલોડ કરો છો ત્યાં જ ડાઉનલોડ કરો ન ખ્યાલ આવે તો તમારા સગા સંબંધી કોઈ મિત્રના વિડીયો બતાવો કારણ કે પાંચ લાખથી પણ વધુ લોકોએ આ એપ્લિકેશન ડાઉનલોડ કરી છે બરાબર ચાલો એમાં બધા જ વિષયના તમને વિડીયો લેક્ચર મળશે સ્વાધ્યાય અભ્યાસના વિડીયો મળશે પરીક્ષાના સમયે પેપરો એકમ કસોટી સ્વાધ્યાયન પોથી પ્રોજેક્ટ બુક આ બધું જ મળી જશે તો ગેમ ડાઉનલોડ કરો ત્યાં જઈને ડાઉનલોડ કરો ઓપન કરશો એટલે આ પેજ ખુલે એમાં તમારા મોબાઈલ નંબર નાખો સેન્ડ ઓટીપી કરો ચાર આંકડાનો ઓટીપી નાખશો એટલા પેજ ખુલે એમાં પેડ કોર્સમાં પરીક્ષાના સમયે પેપરો આમાં એકમ કસોટીના પેપરો અન્ય પેપરો ત્રણથી બારમાં ત્રણથી બાર ધોરણના વિડીયો તમારું ધોરણ તમારે પસંદ કરવાનું ને બાર ધોરણ સુધી ઉપયોગી છે તો ધોરણ પસંદ કરી તમારે વિષય ગણિત ગુજરાતી અહીંયા આસપાસ હશે ઇંગ્લિશ હિન્દીના વિડીયો મળી જશે અને પાઠવાય જોઈ શકો અથવા શાળા મિત્રમાં પણ ધોરણ પ્રમાણે પાઠવાય તમે વિડીયો જોઈ શકશો ક્લિયર ચાલો આગળ વધીએ શું કહે છે ભિન્ન શબ્દ પર રાઉન્ડ કીજીએ ઉદાહરણ તરીકે પાલક ગાજર સેબ લોકી તો એ સેબ અલગ પડે સફરજન બરાબર બાકી શાકભાજી છે આ ફળ છે એવી રીતે કંકડી ગાજર બંધ ગોભી તો એમાં આવશે કેલા ઉપર પપીતા મૂલી આમ અનાર તો એમાં આવશે મૂલી પર કનેર ગુલાબ ચમેલી તો એમાં આવશે ધનિયા ઉપર મિર્ચ અદરક લસુન તો એમાં આવશે ફૂલગોભી પર પ્રશ્ન ચાર પ્રશ્નો કે ઉત્તર દીજીએ હરે રંગ કી સબ્જીઓ કે નામ બતાવીએ તો હરે રંગ કી સબ્જી કરેલા પાલક મેથી કી ભાજી બંધ ગોભી ભીંડી લોકી કકડી चचरिंडा कुंदरू, ग्वार कंकोड़ा परवल आदि है कच्चे टमाटर का रंग कैसा होता है कच्चे टमाटर का रंग हरा होता है किन किन सब्जियों के स्वाद कड़वा होता है तो करेला कंकोड़ा और मेथी की भाजी का स्वाद कड़वा होता है प्रस्तुत इकाई में किन सब्जियों के नाम नहीं आए है तो प्रस्तुत इकाई में इन सब्जियों के नाम नहीं आए है कद्दू कंकोड़ा कुंदरू तुरई पालक प्याज रतालू, जमीकंद ग्वारफली चचरिंडा मूली आदि हलवा बनाने के लिए गाजर या लौकी के अलावा कौन कौन सी चीजों की जरूरत होती है तो हलवा बनाने के लिए गाजर या लौकी के अलावा चीनी घी पानी इलायची काजू बादाम पिस्ता आदि की जरूरत होती है ऐसे फल बताइए जिनकी सब्जी भी बनाई जाती है तो आम केला अंगूर अमरूद आदि फलों की सब्जी भी बनाई जाती है चलो नीचे दिए गए चित्र का वर्णन कीजिए बराबर तो विद्यार्थी मित्रों चित्र नर्णन करवा तो यह सब्जी मंडी का चित्र है सब्जी मंडी में सब्जी की दुकानें लगी हुई है दुकानों पर ग्राहक खड़े हैं। एक दुकानदार की सब्जी बिकी नहीं है वह ग्राहक की राह देख रहा है दूसरे दुकानदार के पास से एक लड़की सब्जी खरीद रही है एक ठेले वाला भी दिखाई दे रहा है वह सब्जी बेच रहा है ठेले वाला ग्राहक स्त्री को बैंगन दिखा रहा है स्त्री के पास एक बच्चा भी खड़ा है जमीन पर कपड़ा बिछा पर बिछा कर दो स्त्रियां सब्जियां बेच रही है उनकी सब्जियां टोकरियों में रखी हुई है एक स्त्री के पास ग्राहक नहीं है वह उदास बैठी है दूसरी स्त्री के पास दो खरीदार खड़े हैं। एक लड़का भिंडी ले रहा है एक स्त्री सब्जी का भाव पूछ रही है मंडी के नजदीक से रास्ता गुजरता है मंडी के दोनों और पेड़ भी दिखाई दे रहे है, और सामने भी खड़ा है। चित्रों के आधार पर कहानी कथन कीजिए बराबर तुम्हारे आ चित्र ने आधार आ कहानी बनावा है बराबर तो चलो आ चित्र ने आधार अपने कहानी बनाए तो एक जंगल था उस जंगल में बरगद के पेड़ के पास एक हाथी रहता था हाथी और बरगद के बीच पक्की दोस्ती थी एक दिन बात-बात में हाथी बरगद पर क्रोधित हो गया और बरगद की डालियां तोड़ने लगा वह बरगद को जड़ से उखाड़ने की कोशिश करने लगा बरगद का पेड़ उसे समझाने लगा हाथी भैया मुझे क्यों उखाड़ रहे हो मैं सबके लिए बहुत उपयोगी हूँ गर्मी के मौसम में जब सूरज अगन गोला बनकर गर्मी बरसाता है तब सभी पशु पक्षियों को मैं छांव देता हूँ अतः मुझे रहने दीजिए मैं आपकी भी कभी सहायता करूंगा कई दिन बीत गए गर्मी के दिनों में कड़ी धूप के कारण हाथी व्याकुल हो उठा। इतने में उसने आवाज सुनी हाथी भैया अकुलाओ मत इस ओर आओ मेरी छाया में बैठो आराम करो यहाँ तुमको गर्मी से राहत मिलेगी हाथी बरगद के पेड़ के नीचे आकर खड़ा रहा उसे सचमुच चैन मिला उसने बरगद के पेड़ का उपकार माना હાથી ઓર બરગદોનો ખુશ હો ગયા પ્રશ્ન સાત નીચે દે ગયે ચિત્રો કે બીચ ભેદ બતાવીએ વિદ્યાર્થી મિત્રો આ બે ચિત્ર છે એમના વચ્ચે ચાલો આપણે તફાવત આપી દઈએ શું કે છે પહેલા ચિત્ર મેં એક ખેત હે એક કિસાન હલ ચલા એક ખેત જોતા જા રહ્યા દિખાઈ દે હે નાચતા હુ મોર દીખતા હે एक बकरी लड़के के आगे है घास के दो गट्ठर पड़े है दो खेत है दो किसान सब्जी तोड़ रहे हैं, दोनों खेतों में बैंगन और भिंडी के बड़े बड़े पौधे दिखाई दे रहे हैं। एक लड़का टमाटर खाता हुआ दिखाई दे रहा है खड़ा हुआ मोर दिखता है एक बकरी लड़के के पीछे है सब्जियों का ढेर पड़ा है आगे विद्यार्थी मित्रों तो हम आप स्वाध्याय सोल्यूशन जुए आज वीडियो कंकि तमाम लखवा मैं आपता होना मित्रों की कमेंट होट प्रश्नों के उत्तर दीजिए बिरजू चाचा कहाँ आराम कर रहे थे बिरजू चाचा पेड़ की छाया में आराम कर रहे थे कच्चू में कौन कौन सी सब्जियों का उपयोग होता है कच्चू में, में बंद गोभी मूली गाजर बीट प्याज ककड़ी मिर्च टमाटर आदि सब्जियों का उपयोग होता है आलू से खाने की क्या क्या चीजें बनती है आलू से चाट चिप्स टिकिया जैसी चटपटी और मजेदार खाने की चीजें बनती है मसालों से रसोई में क्या होता है मसालों से रसोई को स्वाद और सुगंध मिलते हैं। बैंगन ने सबको क्या सलाह दी बैंगन ने सबको शांत किया और कहा आप सब अपने अपने स्थान पर उपयोगी एवं सही है मिलजुल रहने में ही हमारी भलाई है बच्चों को कौन कौन सी सब्जियां बहुत पसंद होती है बच्चों को आलू गाजर शकरकंद और टमाटर जैसी सब्जियां बहुत पसंद होती है जमीन के नीचे पैदा होने वाली सब्जियों के नाम बताइए तो जमीन के नीचे पैदा होने वाली सब्जियों के नाम इस प्रकार है आलू गाजर प्याज मूली रतालू, लहसुन शकरकंद और जमीकंद सूरन आदि बैलों पर कौन कौन सी सब्जियां होती है तो ककड़ी करेला कुम्हड़ा तोरई लोकी कुंदरू परवल सेम आदि सब्जियां बैलों पर होती है चलो नीचे दी गई सब्जियों के रंग रूप आकार या स्वाद के बारे में दो दो वाक्य लिखिए बैंगन बैंगन काले रंग का होता है उसके माथे पर हरे रंग की कलगी होती है बैंगन गोलिया लंबा होता है टमाटर टमाटर लाल रंग का होता है उसका खट्टा मीठा स्वाद सबको अच्छा लगता है टमाटर गोल होता है करेला करेला हरे रंग का होता है वह जवर ज्वर मधुप्रमेय जैसी बीमारियां ठीक करने में उपयोगी है उसका स्वाद कड़वा होता है उसके दोनों ओर दोनों छोर नुकीले होते हैं लौकी हरे रंग की और लंबी होती है लौकी का हलवा बनता है

ગુજરાતી મેં અનુવાદ કીજે સભી સબ્જીયા મેરે અધૂરી અધૂરી બધી શાકભાજીઓ મારા વગર છે ગાજર સે હલવા બનતા હે ગાજર થી હલવો બને છે મસાલે રસોઈ મેં સ્વાદ ઓર સુગંધ પ્રદાન કરતે હે મસાલા રસોઈ ને સ્વાદ અને સુગંધ આપે છે કરેલા સ્વાસ્થ્ય કે લી બહુત લાભદાયી હે કરેલું આરોગ્ય માટે ખૂબ લાભદાયક છે બિરજુ ચાચા સો ગયે બિરજુ કાકા સૂઈ ગયા પ્રશ્ન પાંચ દેખીએ પતા કીજીએ ઓર લીખીએ जब तुम इस पाठ को पढ़ रहे हो तो उस समय खेतों में कौन कौन सी सब्जियां उगी होगी तो जब हम इस पाठ को पढ़ रहे हैं उस समय खेतों में ये सब्जियां उगी होगी फूलगोभी, बंद गोभी टमाटर बैंगन सैम, लौकी आलू प्याज करेला ककड़ी तुरई धनिया पालक भिंडी हरी मिर्च गाजर मूली रतालू लहसुन शकरकंद कंद कंद आदि इनमें से कौन सी सब्जी होगी जमीन के ऊपर बेलों पर जमीन के ऊपर पौधों पर जमीन के नीचे तो जमीन के ऊपर बेलों पर लगने वाली सब्जियां कड़ी करेला तोरे लौकी सेम आदि जमीन के ऊपर पौधों पर लगने वाली सब्जियां धनिया बंद गोभी फूलगोभी टमाटर पालक भिंडी हरी मिर्च बैंगन आदि जमीन के नीचे लगने वाली सब्जियां गाजर प्याज आलू मूली रतालु लहसुन शकर कंद आदि प्रश्न निम्नलिखित शब्दों का उदाहरण के अनुसार वाक्य प्रयोग कीजिए प्रशंसा अधूरा पसंद भलाई शान तो प्रशंसा तो निंदा अच्छे कार्य करने वाले की प्रशंसा होती है बुरे कार्य करने वाले की निंदा होती है अधूरा पूरा मूर्ख लोग काम अधूरा छोड़ देते हैं, समझदार लोग काम पूरा करते हैं। पसंद ना पसंद मुझे नियमित छात्र पसंद है मुझे अनियमित छात्र पसंद ना पसंद है भलाई बुराई अच्छे लोग हमेशा दूसरों की भलाई करते हैं बुरे लोग हमेशा दूसरों की बुराई करते हैं शांत असांत कक्षा नियु, में विद्यार्थी शांत रहते हैं तो पढ़ाई में फायदा होता है कक्षा में विद्यार्थी अशांत रहते हैं तो पढ़ाई में नुकसान होता है प्रश्न सात निम्नलिखित शब्दों का उदाहरण के अनुसार वाक्य प्रयोग कीजिए सुगंध आरोग्य मन भावन सरताज बहुत तो सुगंध सुवास फूलों की सुगंध सबको अच्छी लगती है फूलों की सुवास सबको अच्छी लगती है आरोग्य स्वास्थ्य भरत का आरोग्य अच्छा है भरत का स्वास्थ्य अच्छा है મનભાવન ના પસંદ મેરા મનભાવન ફલ કેલા હેરા મનપસંદ ગાય હે ગ્વાક કે પાસ અધિક હે તો વિદ્યાર્થી મિત્રો અહીંયા આપણે સ્વાધ્યાય અને અભ્યાસનું સોલ્યુશન જોયું એવી રીતે પાઠની સમજૂતી પણ આપણે જોઈ છે તો આ બધા જ વિષયના વિડીયો તમને જોવા હોય તો ક્યાંથી મળશે મેં કીધું એમ આપણી વેડ ડિજિટલ એજ્યુકેશન નામની એપ્લિકેશનમાં તો ત્યાં જઈને તમે ધોરણ પ્રમાણે વિષય પ્રમાણે મેળવી શકશો તો તમારા મિત્રો દોસ્તોને જાણ કરજો આ વિડીયો કેવો લાગ્યો ચોક્કસથી કમેન્ટ કરજો ચેનલમાં હજી સબસ્ક્રાઈબ ન કર્યું તો સબસ્ક્રાઈબ કરી તમારા મિત્રો દોસ્તોને શેર કરજો લાઇક કરજો અસ્તુ જય હિન્દ જય ભારત